घुटनों के कुछ पोस्चर्स ऐसे हैं जो घुटनों को जल्दी खराब करते हैं। जैसे घुटनों को पीछे मोड़ के बैठना लंबे टाइम तक, इंडियन टॉयलेट में जैसे उकड़ू बैठते हैं वैसे बैठना लंबे समय तक, या बहुत ज़्यादा सीढ़ी चढ़ना उतरना तेज़ी से। सो ये कुछ ऐसी हैबिट्स हैं जो घुटनों के कार्टिलेज पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डालती हैं, और अगर बहुत लंबे टाइम तक इन हैबिट्स को किया जाए तो उनसे घुटने जल्दी घिस सकते हैं या खराब हो सकते हैं।